क्योंकि अब बैठ ही हाथ दोहराते नहीं है। हम तो खड़े वहां तो सूर्य तो खड़े होके पढ़ेंगे, सिर्फ रुकू और जो सजदा है वो हाँ आप लोग उठ खड़े हो जाइए, पीछे हैं। हाँ शुक्र, जो हजरात इस नमाज को देख रहे हैं तो उनसे गुजारिश है कि फुरादा की वो नियत करें और जो मैं सूरह पढ़ते जाऊँ उसको दोहराते जाए, इस तरह से जो खुनूत है उसको भी दोहराते जाए और उसी तरह से नमाज पढ़ें जिस तरह से मैं पढ़ रहा हूँ। और मगर नियत जमात की नहीं हो सकती, नियत जो है वो फरादा की जाएगी, जो है वो फरादा की जाएगी। अस्सलाह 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 अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलाद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सब्बिह हिस्म रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फ़सव्वा वल्लज़ी क़द्दरा फ़हदा वल्लज़ी अख़रजल मरआ फ़जअला ग़िथ्थान अहवा सनुक़रिउका फ़ला तंसा इल्ला मा शाअ अल्लाह इन्नहु यअलमुल जहरा वमा यख़्फ़ा वनुयस्सिरुका लिल्युस्रा फ़ज़क्किर इन्नफ़अतिल ज़िक्रा فَذَكَّرَ مَنْ يَخْشَى وَيَتَجَنَّبُ الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى الله أكبر اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا ومزيدا وكرامة وشرفا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمد وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمد وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين اللهم إني أسألك خير ما أسألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون الله أكبر اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله
زخرف و مزیدم و کرامتم و شرفہ ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فیه محمد و آل محمد و ان تخرجنی من کل سوء اخرجت منه محمد و آل محمد صلواتک علیه و علیهم اجمعین اللهم انی اسلک خیر ما سالک به عبادک الصالحون فاعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون اللہ اکبر اللہم اہل الکبریاء والعظمت واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمہ واہل التقوی والمغفرہ اسلوک بحق حاضر اليوم الذی جعلته للمسلمین عیدا ولمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذخرا ومزیدا وکرامتا وشرفا ان تصلی علی محمد وآل محمد وان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فی محمد وآل محمد وان تخرجنی من کل سوء اخرجت من محمد وآل محمد صلواتک علیہ وعلیہم اجمعین اللہم انی اسلک خیر ما سألک به عبادک الصالحون واعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون اللہ اکبر اللہم اہل الکبریاء والعظمت واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمہ واہل التقوی والمغفرہ اسلوك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا ومزيدا وكرامة وشرفا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت في محمد وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمد وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون الله أكبر اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا ومزيدا وكرامة وشرفا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت في محمد وآل محمد وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمد وآل محمد صلواتك عليه وعليهم أجمعين اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون الله أكبر سبحان ربی العظیم و حمدہ ربی صلی علی محمد و آل محمد حمد اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی العالی و حمد ربی صلی علی محمد و آل محمد اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و توب الیہ اللہ اکبر سبحان ربی العالی و حمد ربی صلی علی محمد و آل محمد اللہ اکبر بحول اللہ وقوته اقوم اقعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبه فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة اسلوک بحق حاضر یوم الذی جعلته للمسلمین عیدا
ول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذخرا و مزید و کرامت و شرفا ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فی محمد و آل محمد و ان تخرج لی من کل سوء اخرجت منه محمد و آل محمد صلواتک علیہ و علیہم اجمعین اللہم انی اسألک خیر ما سألک به عبادک الصالحون و اعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون اللہ اکبر اللہم اہل الکبریائی والعظمت و اہل الجود والجبروت و اہل العفو والرحمہ و اہل التقوی والمغفرہ اسألک بحق هذا اليوم الذی جعلته للمسلمین عیدا ولمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذخرا و مزیدا و کرامۃ و شرفا ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فی محمد و آل محمد و ان تخرجنی من کل سوء اخرجت من محمد و آل محمد صلواتک علیہ و علیہ اجمعین اللہم انی اسألک خیر ما سألک به عبادک الصالحون و اعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون اللہ اکبر اللہم اہل الکبریائی والعظمت و اہل الجود والجبروت و اہل العفو والرحمہ و اہل التقوی والمغفرہ اسألک بحق هذا اليوم الذی جعلته للمسلمین عیدا ولمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذخرا و مزیدا و کرامۃ و شرفا ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فی محمد و آل محمد و ان تخرجنی من کل سوء اخرجت من محمد و آل محمد صلواتک علیہ و علیہم اجمعین اللہم انی اسألک خیر ما سألک به عبادک الصالحون و اعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون اللہ اکبر اللہم اہل الکبریائی والعظمت و اہل الجود والجبروت و اہل العفو والرحمہ و اہل التقوی والمغفرہ اسألک بحق هذا اليوم الذی جعلته للمسلمین عیدا ولمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ ذخرا و مزیدا و کرامۃ و شرفا ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فی محمد و آل محمد و ان تخرجنی من کل سوء اخرجت من محمد و آل محمد صلواتک علیہ و علیہم اجمعین اللہم انی اسألک خیر ما سألک به عبادک الصالحون و اعوذ بک مما استعاذ منه عبادک المخلصون اللہ اکبر سبحان ربی العظیم و بحمد رب صلی علی محمد و آل محمد اللہ لبن حمدہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی بحمد رب صلی علی محمد و آل محمد اللہ اکبر استغفر اللہ ربی و توب الیہ اللہ اکبر سبحان ربی العلی بحمد رب صلی علی محمد و آل محمد اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ و رسولہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہم صلی علی محمد و آل محمد اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما لکڑی کی چھڑی وغیرہ دیکھی جاوید بھائی کوئی چھڑی ہے نمازیوں کے لیے چھڑی ضروری ہے کوئی سی چھڑی ہو کچھ ہو اساس
Assalamualaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar. Allahu Akbar, walillahi alhamd. Wallahu Akbar ala ma hadana. Wallahu shukru ala ma awlana. Ala ma awlana. Subhanallah alladhi. Hadana lidin alladhi istafahu. وَسَبِيلِهِ الَّذِي ارْتَضَاهُ وَهُوَ بَصَرَنَا مَا يُوجِبُ الزُّلْفَى لَدَيْهِ وَالْوُصُولَ إِلَيْهِ وَأَرْسَلْنَا بِصِيَامِ شَهْرِ رَمَضَانَ الَّذِي أَنزَلَ فِيهِ الْقُرْآنَ وَجَعَلَ فِيهِ لَيْلَةَ الْقَدْرِ الَّتِي هِيَ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ وَهُوَ شَهْرُ اللَّهِ وَسَيِّدُ الشُّهُورِ وغرتها وشهر التوبة وشهر المغفرة وشهر الجائزة نومنا فيها عبادة وانفاسنا فيها تسبيح وعملنا فيها مقبول ودعانا فيها مستجاب. یار تفصیلی خطبے کی گنجائش نے میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے لہذا چند جملے حض کرنا ہے کہ ماہ مبارک رمضان کا خاتمہ ہوا اور عید الفطر ہے. فطر کے دو معنی بیان کیے گئے ہیں. ایک معنی تو یہ ہے کہ کیونکہ روزہ ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد انسان عام طور سے جو کھانا پینا ہے وہ شروع کر دیتا ہے, جو جائز چیزیں اس کے اوپر حرام ہو جاتی ہیں وہ سب دوبارہ پھر اس کے لیے جائز ہو جاتی ہیں. ایک تو فطر کے معنی یہ ہیں, اور دوسرے فطر کے معنی ہیں فطرت سے, کہ انسان کی فطرت یہ ہے کہ وہ اطاعت الہیہ میں زندگی بسر کرے. انسان کی فطرت یہ ہے کہ وہ اللہ کا مطیع و فرما بردار ہو. انسان کی فطرت یہ ہے کہ وہ اسلام کے احکام پر چلے. تو ماہ مبارک رمضان میں وہ اس کی فطرت پلٹ آتی ہے, گناہوں سے بچنے لگتا ہے اور اطاعت الہیہ میں زندگی بسر کرتا ہے. گناہوں کی طرف پلٹ کر نہ جانا, اب اطاعت الہیہ کے خلاف راستہ جو ہے اس کی طرف پلٹ کر نہ جانا, اسی لیے اس کو عید الفطر کہا گیا ہے. لیکن اہل بیت کی نگاہوں میں تو عید کا کچھ اور ہی نظریہ ہے. عید کا دن ہے مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام سوکھی روٹی نوش فرما رہے ہیں, سوکھی روٹی نوش فرما رہے ہیں. لوگوں نے حیرت سے کہا, یا علی آج تو عید کا دن ہے, آج تو اچھا کھانا کھا لیجیے, آج تو کچھ اچھے کچھ مرغن غذا ہو جائے. تو امام کا ارشاد آج بھی دلوں پر نقش کے امام نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن کی دی عید اس دن ہے کہ جس دن وہ کوئی گناہ نہ کرے, وہی یوم عید ہے اس کے لیے, وہی یوم عید. اس کا مطلب جس دن بھی ہم گناہوں سے محفوظ رہیں, پورا دن ہمارا گناہوں سے محفوظ گزرے, وہی دن جو ہے وہ یوم عید ہے. اور ظاہر ہے کہ میں نے کہا تفصیل نیت کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ عید کے فلسفے میں یہ ہے کہ غریبوں کی مدد ہونا چاہیے, بیواؤں کی مدد ہونا چاہیے, یتیموں کی مدد ہونا چاہیے. انسان کو اسلام میں اس وقت تک خوش ہونے کا حق ہی نہیں ہے جب تک دوسروں کی خوشی کا انتظام نہ کر لیں. لہٰذا اسی لیے زکات فطرہ ہے کہ نماز سے پہلے ادا کر دو تاکہ جہاں چراغ نہیں جل رہے وہاں بھی چراغ جل جائیں, جہاں کھانا نہیں پک رہا ہے وہاں بھی کھانا پکنے لگے, جہاں بچوں کے پاس لباس نہیں ان بچوں کو وہ لباس ملے. یہ نہیں کہ تم خود اپنے بچوں کو اچھا لباس پہناؤ, بلکہ کوشش یہ کرو کہ جو اور غریب ہیں ان تک بھی یہ اچھا لباس پہنچے. خوش اکیلے خوش رہنا اسلام میں کافی نہیں ہے, خود بھی خوش رہو اور دوسروں کی خوشی کا انتظام بھی کرو, دوسروں کی خوشی کا اہتمام بھی کرو. اسلام میں سب سے بڑی عبادت خدمت خلق ہے. روزہ, نماز, حج, یہ سب کیا ہے؟ یہ اللہ کے حقوق ہیں. لیکن اللہ نے خود حقوق الناس کو اپنے حقوق پر اولویت عطا کر دی ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی دریا میں ڈوب رہا ہو, اگر کنویں میں گر رہا ہو, کسی گڑھے میں گر رہا ہو اور انسان نماز پڑھ رہا ہو, نماز وہ ہے جو کسی لمحے معاف نہیں ہے. بچوں کے لیے تجربہ کر رہے تھے, کسی لمحے معاف نہیں ہے. کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے ہو تو بیٹھ کر پڑھو, بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے ہو تو لیٹ کر پڑھو, اشاروں سے پڑھو, آنکھوں کے اشاروں سے پڑھو, ہاتھ کے اشارے سے پڑھو. یہاں تک شاید
बच्चों को मसाला पता नहीं मालूम है कि नहीं मालूम है कि अगर नमाज नहीं पढ़ी है और डूब रहे हो तो डूबते हुए नमाज पढ़ो, आंखों के इशारे से डूबते हुए नमाज पढ़ो। तो नमाज वो शय है जो डूबते हुए पर भी माफ नहीं है। जलजला आ रहा है नमाज पढ़ो, आंधियां आ रही है नमाज पढ़ो, आफत आई है नमाज पढ़ो, चांद ग्रहण है नमाज पढ़ो, सूरज ग्रहण है नमाज पढ़ो, इन तमाम मौके पर नमाज है। लेकिन लेकिन खुद डूब रहे हो तो नमाज पढ़ते हुए डूबो, दूसरा कोई डूब रहा हो तो नमाज तोड़ के उस डूबते हुए को बचाओ। अब नमाज वाजिब नहीं है बल्कि डूबते हो, लेकिन खुद डूब रहे हो तो नमाज पढ़ते हुए डूबो, दूसरा कोई डूब रहा हो तो नमाज तोड़ के उस डूबते हुए को बचाओ। अब नमाज वाजिब नहीं है बल्कि डूबते हुए को बचाना वाजिब है। अब यहां पर भी अजीब चीज है, जरूरी नहीं कि वो डूबने वाला मुसलमान ही हो, कोई हिंदू हो तो उसके लिए नमाज तोड़ो, कोई सिख हो तो उसके लिए नमाज तोड़ो, कोई ईसाई हो उसके लिए नमाज तोड़ो, कोई दहरिया और नामजहब हो अगर डूब रहा है तो उसके लिए नमाज तोड़ो। अब नमाज इबादत नहीं है, अब डूबते हुए को बचाना इबादत है। इसीलिए मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का इरशाद है, उनका इरशाद मैंने नोट भी कर लिया ताकि बच्चों तक उसकी असली इबादत जो है वो पहुँच जाए। बहुत से गुनाह, बहुत तवज्जो रहे जो करना चाहता हूँ कि बहुत से गुनाह ऐसे होते हैं कि जो तौबा से नहीं मिटते। मौलाना ने इरशाद फरमाया कि बहुत से गुनाह ऐसे होते हैं कि जो तौबा से नहीं खत्म होते हैं, वो तौबा से नहीं मिटते हैं, बल्कि वो किस तरह से मिटेंगे, वो किसी मर्द मोमिन की मदद करने से, किसी इंसान की मदद करने से। कफारत ज़ुनूब अज़्ज़ाम, बहुत बड़े बड़े जो गुनाह मौलाना का इरशाद, कफारतुल ज़ुनूब अज़्ज़ाम इग़ासतुल मलहूफ, किसी मदद के पुकारने वाले की मदद करना, किसी मजलूम की मदद करना, किसी बेसहारा को सहारा देना, यहां मुसलमान की शर्त नहीं है। इग़ासतुल मलहूफ यानी जो आवाज दे रहा हो, मदद के लिए पुकार रहा हो, उसकी मदद के लिए दौड़ जाना, चाहे वह हिंदू हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, ये सबसे बड़ी इबादत है। और इसी के जरिए से इंसान के गुनाह माफ होते हैं। वो गुनाह जो तौबा से माफ नहीं होते, बहुत से गुनाह जो तौबा से माफ नहीं होते हैं, लाख मुंह पीटता रहे, कान नोचता रहे, नहीं माफ होंगे। लेकिन अगर किसी मजलूम की मदद कर दी है तो बड़े से बड़ा गुनाह माफ हो सकता। मुफ्त में हज है, लाखों लाख रुपए वाला फुला काफिले वाला जो है 3 लाख रुपए ले रहा है और फुला काफिले वाला 4 लाख ले रहा है, और मालूम हुआ कि हज कमेटी जो है इतने लाख ले रही है। मुफ्त में हज है, वाजिब हज की बात नहीं हो रही है, जो मुस्ताहब है उनकी बात हो रही है। वो मुफ्त में क्या है, अलमाशी फी हाजत अखी कसाई बैन सफा वल मरवा। मौला के इरशाद कि अपने किसी अपने भाई की मदद के लिए अगर कोई रास्ता तय कर रहा है, अस्पताल ले जाना उसको, तो रास्ता तय करेंगे कि थोड़ा दूर उसको ले जाएंगे, तो अब ये रास्ता सड़क पर तय नहीं कर रहा है बल्कि सफा और मरवा के दरमियान सही कर रहा है, सफा और मरवा के दरमियान सही कर रहा है। अलमाशी फी हाजत अखी कसाई बैन सफा वर मरवा, ये जो है मौला का इरशाद है। फिर मौला का इरशाद है कि मा उबदल्लाह बिशैइन आज़म मिन इदखालिस सुरूर फी क़ल्बिल मोमिन। अल्लाह की सबसे बेहतरीन इबादत जो मैं जानता हूं यह है कि किसी मोमिन के दिल को खुश कर दिया जाए, यह सबसे बड़ी इबादत है। तब जरूरी नहीं कि पैसे दिए जाए, कोई किसी किस्म की मदद की जाए, किसी क्या गमी हो गई तो जाके तसल्ली दे दी, इसको यही इबादत है। इसी तरह से कोई गमगीन है उससे कोई 2 मीठे बोल बोल दिए, ये भी इबादत है, ये भी सदका है। तो सबसे बड़ी इबादत क्या है, किसी इंसान की मदद करना, किसी मजलूम की मदद करना और किसी बेसहारा को सहारा देना, ये सबसे बड़ी इंसान की इबादत है।
इरशाद, अब शहादत, शहादत कैसे हासिल हो? भाई जब दुश्मन हमला करेगा तभी तो शहादत हासिल हो गई, कि जबरदस्ती कूद पड़े और जाके उसे लड़ने लगे और शहीद हो जाए, शहीद नहीं होगी हलाकत होगी, शहादत नहीं होगी हलाकत होगी। और जब ईमान तशरीफ फरमा नहीं है तो अब न जिहाद है, न शहादत का दर्जा है, न मोमिन दर्जा शहादत पर पहुँच सकता है। अब कैसे गैबत इमाम में शहादत का दर्जा कैसे हासिल हो? इमाम ने खुद रास्ता बता दिया कि काजी हाजतुल मोमिन अलमुतशहिद बिदम ही यौम बद्रिन व अहदिन फी सबीलिल्लाह, किसी मर्द मोमिन की हाजत रवाई करने वाला ऐसे ही है कि जैसे बद्र उहद में अपने खून में वो नहा गया। यह है इंसानियत की खिदमत, जो हक है अल्लाह का हक है उसको भी हम अदा करें, और उसी तरह से जो हुकूक़ नास हो उसको भी हम अदा करें। बस आखिरी जुमला इस सिलसिले का, एक शख्स बहुत मशहूर वाकया है, एक शख्स काबे का तवाफ़ कर रहा था, हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम भी काबे का तवाफ़ कर रहे हैं। एक शख्स ने दूर से पुकारा उस शख्स को जो तवाफ़ कर रहा था, मेरी मदद के लिए आ जाओ, मुझे बहुत ज़रूरी काम है, वो आ जाओ तुम। ये तवाफ़ करता रहा, तवाफ जब मुकम्मल कर लिया तो मौलाना ने फरमाया, इतनी देर से वो तुम्हें पुकार रहा था, तुमने क्यों नहीं तवाफ छोड़ के उसकी मदद की? कहा, अल्लाह फर्दन रसूल, मैं अल्लाह के घर का तवाफ कर रहा था, मैं एक बंदे खुदा के लिए क्यों जाऊं अल्लाह के घर का तवाफ छोड़कर? मौलाना ने इरशाद फरमाया, एक बंदे खुदा की मदद करना काबे के हजार तवाफ से अफजल है। ये है असल इस्लाम, यह हकीकी इस्लाम। पालने वाला तुझे हमें इस लायक बना के इस हकीकी इस्लाम के ऊपर हमल कर सकें और आगे चल सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअताना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिका हुवल अब्तर। اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, वल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर अला मा हदाना, वल्लहु शुक्र अला मा वलाना, नहमदुहु अला मा हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहुल वाहिदुल अहदुस समद अल्लज़ी लम यत्तखिज़ सहीबतन वला वलदा, व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु रसूलुल मुज्तबा, वन अलीन अलीउल्लाह व सैयदुल औसिया, वन ज़ुर्रियतुल मासूमीन अइमतुना व सादतुना व क़ाज़तुना इलल जन्ना बिहिम नतवल्ला व मिन आदाहिम नतबर्रा, अल्लाहुम्मा वाली मन वालाहुम व ख़ज़ल मन ख़ज़लहुम आमीन रब्बिल आलमीन। उसीकु वअदल्लाह बितक़वल्लाह व इख्तिनाम ताअतिही व इदाद अमल सालिह हाज़िर अय्याम फ़ानिया अल खालिय क़ब्ल अन यहजुम अलैकुल मौत अल्लज़ी ला महरबा मिन्हु वला मफ़र। बस 5 मिनट और लेना है, बार बार का रमज़ान गुजरा है। एक सबसे बड़ा बहाना होता है हमारी बेईमानियों का, पेट कैसे भरे, जुआ क्यों खेल रहे हो, पेट के लिए, बेईमानी क्यों कर रहे हो, अरे साहब पेट के लिए, ये पापी पेट जो ना करवाए कम है, यही जुमला होता है, ये पापी पेट जो ना करवाए वो कम है। साहब ये नकली टिकट क्यों बेच रहे हो, अरे साहब पेट, ये ऑक्सीजन की ब्लैक मेलिंग क्यों कर रहे हो, ये बिल्कुल लेटेस्ट, अरे साहब पापी पेट से कुछ करवाता है। अल्लाह ने माह मुबारक रमजान में इस पेट ही को गायब कर दिया, ना पेट भरने का सवाल होगा, ना पापी पेट का बहाना किया जाएगा। माह मुबारक में इंसान फरिश्तों के लेवल पर आ जाता है, मलाइका की मंजिल पर आ जाता है, क्योंकि मलक वो है जिसको न भूख लगती है, न प्यास लगती है, न ख्वाहिशात नफसानी है, न ख्वाहिशात जिंसी हैं, न कोई मोहब्बत है, न कोई उसके लिए कोई उल्फत सिवाय अल्लाह के और कुछ नहीं। तो माह मुबारक रमज़ान में एक अच्छा सही रोज़ेदार जो है वो मलक की फहरिस्त में आ जाता है, वो मलाइका की फहरिस्त में आ जाता है। दुनिया में इसका रासुल खतियत खुब्बुद दुनिया, दुनिया की मोहब्बत हर बुराई की जड़ है, हर बुराई की जड़ दुनिया की मोहब्बत है। पूरी जिंदगी खर्च कर दी
माल हासिल करने के लिए, यानी अपने को खर्च कर दिया माल के लिए, माल को अपने पर खर्च नहीं किया। बहुत से ऐसे हैं कि अपने को खर्च कर देते हैं माल हासिल करने के लिए, बजाय इसके कि माल को अपने ऊपर खर्च करें। और जब सब कुछ जमा कर लिया, अब मालूम हो उनका आखिरी हिस्सा आ गया। अब जमा शुदा माल को खर्च करने के लिए एक अलग जिंदगी चाहिए जो मिलती नहीं, धरा का धरा रह जाता है। बच्चे अय्याशी करते हैं और बाप कब्र में हिसाब दे रहा होता है। ये है मादे दुनिया और ये दुनिया। अब दुनिया जिल्लुन जाइल, मौला का खर्चा जिल्लुन जाइल, एक फना हो जाने वाला साया है। फना खुद साये की कोई हकीकत नहीं होती, खुद परछाई की कोई हकीकत नहीं होती। और इमाम फरमाने दुनिया एक ऐसी परछाई है जो मिट जाने वाली है, ऐसी परछाई है जो खत्म हो जाने वाली है। यार इसके पीछे पीछे ना जाओ। और साये की अजीब खसूसियत है, वक्त नहीं क्या किया जाए, साये की अजीब खसूसियत है कि इसके अगर आप पीछे भागिएगा तो वो हट जाएगा हमसे, और जब इसे मुंह मोड़िएगा तो पीछे पीछे चलेगा। जब अपनी परछाई से मुंह मोड़िएगा तो पीछे पीछे चलेगी, और जब साय की तरफ दौड़िएगा तो पीछे हट जाएगा हमारे। तो इसका मतलब है दुनिया की भी यही खसूसियत है कि जब दुनिया को ठोकर मारोगे तो दुनिया पीछे पीछे आएगी, और अगर दुनिया के दीवाने बन जाओगे तो यही दुनिया तुम्हें क्रश कर देगी, यही दुनिया तुम्हें खत्म कर देगी। यही दुनिया अपने दोस्तों के साथ बड़ा बुरा सलूक करती है। अब मैं क्या करूँगी, वक्त नहीं है, लेकिन एक वाक़या ज़रूर बयान करना है। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के एक शागिर्द थे बहुत, वो साथ साथ जा रहे थे। यहाँ भूख लगी तो जनाब ईसा ने उससे पूछा कि तुम्हारे पास कितने दिरहम है। उसने कहा कि हमारे पास जो है वो 2 दिरहम है। जनाब ईसा के पास 1 दिरहम था। कहे 3 दिरहम ले जाओ और जाकर सामने से रोटी ले आओ। अब 3 दिरहम में आज 3 रोटियां मिलना चाहिए थी। अब जब वो 3 रोटियां लेकर आया तो रास्ते में उन्होंने सोचा कि मेरे हिस्से में ईसा भी खा जाएंगे। यार रास्ते में उसने 1 रोटी खा ली, 1 रोटी खा के उसका 2 रोटियां लेकर पहुंचा। जनाब ईसा ने कहा, अरे ये 3 दिरहम की 2 रोटियां, क्या कुछ महंगाई हो गई है। ये 2 ही रोटियां मिली हैं। ये कैसे 3 दिरहम 3 रोटियां मिली, क्या सरकार क्या करो, जितने दिन मिलते ले आया। उसके बाद फिर वो आगे चले, सामने दरिया आया। अब वो परेशान हो गया, उनका शागिर्द के दरिया पर हम कैसे चलेंगे। जनाब ईसा ने उसका हाथ पकड़ा और दरिया पर चलते हुए, पानी पर चलते हुए आगे निकल गए, दरिया पार कर लिया। क्या मेरा मौजूदा तुमने देखा कहना, अरे क्या कहना आपके मौजूदा। अरे साहब मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि दरिया पानी के ऊपर आप चल जाएं। अरे इतना बड़ा मौजूदा तो मैंने कभी देखा ही नहीं। कहा मेरे मौजूदे के कायल हुए, कहा क्या बताओ रोटियां कितनी थी। क्या रोटियां तो 2 थी। फिर वो आगे बढ़े, भूख लगी है, एक हिरन दिखाई दिया, हिरन को पकड़ लिया जनाब ईसा ने, हिरन का शिकार किया, उसको उसका गोश्त भूना गया। उसके बाद हड्डियां रह गई थी, हड्डियों को जमा किया, इशारा किया तो हिरन फिर दोबारा जिंदा हो गया। जनाब ईसा ने कहा कि ये मौजूदा तुमने देखा। कहा क्या कहना, अरे साहब तो कभी सुना भी नहीं था मैंने, ऐसा आज तक किसी नबी के सिलसिले में ऐसा मौजूदा मैंने सुना ही नहीं साहब, जो आपने दिखा दिया। किस तरह से आपने हड्डियों को दोबारा जिंदा कर दिया, दोबारा हिरन का मौजूदे के यकीन हुआ तुम्हें। कहा हाँ सरकार बिल्कुल यकीन हो गया, बताओ रोटियां कितनी थी। कहा सरकार रोटियां तो 2 ही थी। अब कुछ और आगे बढ़े, बस खत्म हो रहा है। आगे बढ़े तो एक जगह 3 सोने की ईंटें पड़ी हुई थी, मैदान के एक दामन में 3 सोने की ईंटें पड़ी हुई थी। जनाब ईसा ने 3 सोने की ईंटें उठाई और फरमाया, देखो एक अब उसके इम्तिहान के लिए, एक ईंट मेरी है, एक ईंट तुम्हारी है, और एक ईंट उसकी है कि जिसने 3री रोटी खाई, एक ईंट उसकी जिसने 3री रोटी खाई। अरे सरकार वो तो मैंने ही खाई। अरे जनाब ईसा तो मैंने ही खाई थी, वो तो मैंने आपसे छुपा लिया, वो तो मैंने ही खाई थी। जनाब ईसा ने फरमाया 3ों ईंटें तू ही ले जा, अब मेरा तेरा साथ नहीं हो सकता, तू इस लायक नहीं है कि मेरे साथ
तू चल सके, तू अपनी शागिर्दी से मैं तुझे निकालता हूँ। तू दुनिया का शागिर्द है, किसी नबी का शागिर्द नहीं बन सकता। अब सुनिए वाकया, अब ये तीनों ईंटें लिए हुए हैरान परेशान करूँ तो क्या करूँ, सोने की ईंटें हैं। इत्तेफाक से उधर से दो डाकू गुजरे, उन्हीं ने देखा कि एक शख्स मामूली सा आदमी, तीन सोने की ईंटें, वो डाकू तो थे ही, उन्हीं ने मारी तलवार गर्दन पर, दरबार से सर कट गया और तीनों ईंटें उन दोनों डाकुओं ने ले ली। अब लेकर चले तो अब यहां उन दोनों डाकुओं को भूख लगी। अब उसने एक डाकू ने अपने दूसरे साथी से कहा कि जाओ जाकर और तुम एक रोटियां लेकर आ जाओ, भूख लगी हुई। अब ये साथी जो था वहां दुकान पर पहुंचा, जब रोटियां ली तो उसने सोचा कि ये इसमें तो डेढ़ डेढ़ होगी, चलो तीनों पर कब्जा कर लूं, लिहाजा उसने रोटी में जहर मिला दिया, जो दूसरे की रोटी थी उसमें जहर मिला दिया। यहां जो डाकू था उसने कहा कि वो आएगा तो हिस्सेदार हो जाएगा, क्या करूं, लिहाजा दरख्त के आड़ में छुप के खड़ा हो गया। जैसे ही वो आया उसने सर के ऊपर एक डंडा मारा, वो डंडा खा के खत्म हो गया। उसके बाद इसने जहरीली रोटी खाई, ये भी खत्म हो गए। जब जनाब ईसा पलट कर आए तो कहा तीन ईंटें वहीं पर रखी हुई हैं, तीन लाशें वहीं पड़ी हुई हैं। जनाब ईसा ने फरमाया कि दुनिया अपने दोस्तों के साथ यही सलूक करती है। और बस आखिरी जुमले, इससे ज्यादा नहीं, जनाब अम्मार यासिर से बात करते हुए जनाब मौलाना ने फरमाया, ए अम्मार, बस आखिरी जुमले आधे मिनट से भी कम, ए अम्मार दुनिया के लिए गम ना किया करो, आनी जानी है दुनिया, इसके लिए गम ना किया करो, क्योंकि तमाम दुनिया की जो लज़तें हैं वो छह चीजों में मुनहसर हैं। दुनिया की जितनी भी चीजें हैं छह चीजों में मुनहसर हैं, एक है मतऊम, एक है मशरूब, एक है मशमूम, एक है मलबूस, एक है मरकूब, एक है मनकूब। छह चीजों में दुनिया की लज्जतें मुनहसर हैं, इसी दायरे के अंदर हैं। मतऊम यानी खाने की चीज, तो सबसे अच्छा खाना शहद है, शहद से बेहतर कोई गजा नहीं है, मगर है क्या, मक्खी का थूक है। जो सबसे अच्छी गजा इंसान की हो मक्खी का थूक है, जिनको मजे ले लेकर हम रोटी में लगा कर खाते हैं, तो यह सबसे अच्छी गजा है। दूसरा मशरूब पानी है, पानी में यह है कि पहले जानवर पीते हैं तब हम तक पहुंचता है, तो जानवरों को झूठा हमें यह पानी मिलता है, जो सबसे अच्छा मशरूब है। मशमूम यानी सूखने वाली चीज, सबसे अच्छा इत्र जो है वो मुश्क है, मुश्क से बेहतर खुशबू दुनिया में कोई नहीं होती, मगर क्या होता है, वो हिरन का खून है, वो हिरन का खून है। और उसके बाद मलबूस है, मलबूस में बेहतरीन लिबास है हरीर, बेहतरीन लिबास है हरीर, रेशमी लिबास है रेशम। रेशम क्या होता है, ये कीड़े का फुतरा होता है, ये रेशम के कीड़े का फुतरा होता है जिसको हम पहन के इतराते हैं। सबसे बेहतरीन रेशम क्या होता है, मलबूस यानी लिबास कीड़े का फुतरा होता है, ये रेशम के कीड़े का फुजला होता है जिसको हम पहन के इतराते हैं। सबसे बेहतरीन मलबूस यानी लिबास रेशम है, जो कीड़ा होता है मरकूब, मरकूब होता है उस जमाने के लिहाज से मौलाना ने बात की, सबसे बेहतरीन जितने बेहतरीन घोड़ा होगा वैसे मरकूब, मगर जरा सा बुदका तुम्हें गिरा कर अपने पैरों में रौन डालता है। ये तो पुराने जमाने में, आज जरा सा देखिए, जरा सी गाड़ी उल्टी, सवार भी गया, चलाने वाला भी गया, मतलब रोजाना 25-25 लोग जो है सिर्फ हादसा में मर रहे हैं, ये है मरकूब। और तीसरी और छठी चीज है मनकूब यानी जिंसी लज्जत, वहां तो सिवाय गंदगी की और कुछ है ही नहीं। लिहाजा ये छह चीजें लज्जत की हैं कि जो तुम्हारे लिए हैं, कि जो पस्तरी चीजें हैं वही तुम्हारे लिए लजीज तरीन चीजें बन जाती हैं। ये है तुम, दुनिया साथ छोड़ने वाली है, आखिरत हमेशा बाकी रहने वाली है। महबार के रमज़ान में हमने आखिरत के लिए काम किया है, पाले वाले हमें तौफीक इनायत फरमा कि हम ये 11 महीनों में भी सिर्फ आखिरत ही के लिए काम करें।
अल्लाह की इताअत में काम करें, मौलाद की फरमा बरदारी में काम करें। पाले वाले तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का, दुनिया में अमन व अमान कायम हो, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन व अमान कायम हो, दुनिया से दहशतगर्दी ख़त्म हो जाए। पाले वाले इसराइल को नीस व नाबूद फरमा दे, जो मुल्क दहशतगर्दों की सरपरसी कर रहे हैं उन मुल्कों को नीस व नाबूद फरमा दे। पाले वाले ये कोरोना, इसमें पता नहीं कितने मोमिनीन और कितने इंसान इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। पालने वाले इस अजाब को हमसे रफ़ा फरमा, पालने वाले हमें दुनिया भी अता फरमा और आखरत की नेमतें भी अता फरमा। एक सलवात पर मोहम्मद वाले अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिल मुरसलीन व शफील मुज़्ज़बीन नबीना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाले वाला इमामुल मुस्लिमीन व क़ायदुल ग़ुर्रिल मुहज्जिरीन अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब वाला सय्यिदना आलमीन फातिमा बिनत रसूलुल्लाह वाले हसन मुश्तबा वाले हुसैनी शहीद करबला वाली इब्न हुसैन व मोहम्मद इब्न अली जाफर इब्न मोहम्मद व मूसा इब्न जाफर वाली इब्न मूसा व मोहम्मद इब्न अली वाली इब्न मोहम्मद वाले हसन इब्न अली अलैहि सल्लत व सलाम। अल्लाहु सल्लि अला मौलाना साहिब अज़मान अल हुज्जत अल क़ायम बिल हक अल मुंतज़िल महदी अल्लज़ी बिबक़ाही बक़ियत दुनिया व युम्नि रिज़्क़ अल वरा व वजूदिही सबत अल अर्ज़ व समा इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صلى الله على محمد وعلى محمد